सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल और दबाएं बेल आइकन लेटेस्ट नोटिफिकेशन के लिए। नमस्कार, मैं हूं कुंदन साहू। हमारे YouTube चैनल अल्टरनेटिव मेडिसिन में आप सभी का स्वागत है। अक्सर जब हमारे परिवार में किसी को खांसी होती है तो हम तुरंत डॉक्टर के पास न जाकर मेडिकल से कोई खांसी की सिरप ले आते हैं और उसका उपयोग करते हैं। लेकिन कई बार बहुत सारे कफ सिरप उपयोग करने के बाद भी खांसी ठीक नहीं होती, क्योंकि हम जो खांसी के अकॉर्डिंग है सिरप नहीं लेते। खांसी जो है कई प्रकार के होते हैं, तो जिस प्रकार की खांसी है उसके हिसाब से हम सिरप नहीं लेते, इसलिए खांसी ठीक नहीं होती। तो आज की वीडियो में हम यही जानेंगे कि खांसी कितने प्रकार की होती है, कौन से प्रकार की खांसी में कौन सी सिरप लेनी चाहिए और कौन से प्रकार की खांसी है यह कैसे पहचानें। तो अभी तक अगर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो मेरे वीडियो के नीचे जो लाल रंग का सब्सक्राइब बटन दिख रहा है उसको क्लिक कर लीजिए। उसके बाद जो घंटी का बटन आएगा उस पर भी क्लिक कर दीजिए, ताकि मेरे सारे वीडियो के नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलती रहे। खांसी मुख्यतः दो प्रकार की होती है, एक्यूट, क्रोनिक। तो वैसे तो क्रोनिक कफ के बहुत सारे कारण होते हैं, बहुत सारे प्रकार होते हैं, लेकिन हम यहाँ पर बात करेंगे एक्यूट कफ, यानी जो सामान्य खांसी है। तो सामान्य जो खांसी है वो होता है, एक तो सूखी खांसी, ड्राई कफ बोलते हैं जिसको, और दूसरा गीली खांसी, ये वेट कफ, और तीसरा होता है जो स्मोकर कफ होता है, जो ब्रोंकाइटिस वाला कफ होता है वो, और चौथा है जो अस्थमेटिक कफ होता है, दमा वालों को जो खांसी आती है वो। अब जानते हैं कि कौन सी खांसी में कौन सा सिरप लेना है। तो इसके लिए सबसे पहले तो हमें समझना होगा कि खांसी की सिरप में जो दवाइयाँ होती है वो कौन सी दवाई क्या काम करती है। खांसी के सिरप में जो दवाइयाँ होती है उसमें पहला है डेक्स्ट्रोमेथार्पेन, जो एक एंटीटूसिव है, यानी कि कफ सप्रेसेंट है, यह कफ को दबाता है। और इसके साथ में जो दवाई मिला रहता है क्लोरफेनिरामिन मिलेट, वो एक एंटी एलर्जिक है, जो रनिंग नोज यानी कि बहती नाक, छींक, सर्दी आदि में काम आता है। और जो फिनाइलोइफेरिन, सिडोइफेरिन, इफेड्रिन, यह बंद नाक में काम आती है। एम्ब्रोक्सोल, ब्रोमहेक्सिन, यह एक म्यूकोलाइटिक्स है जो बलगम को ढीला करती है, जिससे कि कफ आसानी से बाहर निकल जाता है। अमोनियम क्लोराइड, ग्लूफेंसन, यह एक कफ एक्सपेक्टोरेंट है जो कफ को तो फेफड़े से अलग करके बाहर निकालती है। डाइफेनहाइड्रामिन, यह एक एंटी एलर्जिक है जो छींक, बहती नाक, सर्दी आदि में काम आता है। सोडियम सिट्रेट, सोडियम सिट्रेट एक म्यूकोलाइटिक्स है जो बलगम को ढीला करती है। मेंथॉल, मेंथॉल यानी कि मिंट, जो गले और सांस नली में ठंडकता का एहसास कराता है और बलगम को ढीला करता है, यानी यह भी एक म्यूकोलाइटिक्स है। साल्बुटामॉल, लीवोसाल्बुटामॉल, टर्बुटालिन, यह एक ब्रोंकोडाइलेटर है जो श्वास नली को फैलाती है और कफ को बाहर निकालती है। अगर किसी को ड्राई कफ है यानी कि सूखी खांसी, साथ में सर्दी है, नाक भी बंद है, तो ऐसे मरीज को जो डेक्स्ट्रोमेथार्पेन वाले कफ सिरप लेनी चाहिए। ऐसे कफ सिरप जिसमें डी लिखा होता है अधिकतर, जैसे कि कोरेक्स डी हो गया, टस्क्यू डी एक्स हो गया, ग्रिलिंगटस डी एक्स हो गया, जेडेक्स सिरप, इफेड्रेक्स सिरप,
जिनको गीली खांसी हो यानी कि बलगम वाली खांसी, साथ में छींक, बहती नाक, बंद नाक आदि समस्या हो, तो ऐसे लोगों को एम्प्रोक्सोल, ब्रोमहेक्सिन और क्लोरफेनिरामिड मिलेट, फिनाइलोएफेड्रिन आदि जो मिला हुआ सिरप आता है वो लेनी चाहिए, जैसे कि एम्प्रोडिल प्लस हो गया, ग्लिलिंटस सिरप हो गया, बेनाडिल क्लब सिरप। ऐसे लोग जिनको श्वास वाली खांसी हो, मतलब जो अस्थमेटिक पेशेंट होता है उनको भी बीच बीच में खांसी होता है, तो ऐसे लोगों को टर्बुटालिन, लिवोसाल्बुटामाल, साल्बुटामाल और साथ में एम्प्रोक्सोल या ब्रोमहेक्सिन मिला हुआ कफ सिरप लेना चाहिए, जैसे कि एस्थलीन एक्सपेक्टोरेंट, एम्प्रोडिल एस, टस्क्यूएक्स इत्यादि। जो स्मोकर्स कफ हैं, ब्रोंकाइटिस वाले जो पेशेंट हैं, उनको भी हमेशा खांसी की शिकायत रहती है, तो ऐसे लोगों को भी साल्बुटामाल, टर्बुटालिन, लिवोसाल्बुटामाल साथ में एम्प्रोक्सोल, ब्रोमहेक्सिन आदि मिला हुआ जो कफ सिरप आता है वो लेनी चाहिए। अगर किसी को ये पता ना हो कि ये सूखी खांसी है या गीली खांसी, तो ऐसे लोगों को जो डेक्स्ट्रोमेथार्पेन, जो फेंसन ब्रोमहेक्सिन मिक्स वाला जो सिरप आता है वो लेनी चाहिए, जैसे कि ग्लिलिंटस सिरप हो गया। अब आइए जानते हैं कि कौन सी प्रकार की खांसी है या कैसे पहचानें। तो ड्राई कफ होता है वो अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट का इन्फेक्शन होता है, जिसमें सूखी खांसी आती है, मतलब बलगम बिल्कुल भी नहीं होता, साथ में सर्दी भी होती है। गीली खांसी में सर्दी के साथ बलगम युक्त खांसी आता है, अर्थात खांसने पर गाढ़ा चिपचिपा युक्त पदार्थ निकलता है, इसे बलगम कहते हैं। श्वास वाली खांसी में जो अस्थमेटिक पेशेंट होते हैं वो जो एलर्जिक पार्टिकल्स है, जैसे कि धूल हो गया, परागकण हो गया आदि के संपर्क में आने पर या ठंडे मौसम या ठंडे चीज खाने पर खांसी आती है, तो वह है अस्थमेटिक कफ यानी श्वास वाली। ब्रोंकाइटिस वाले कफ है, उसमें यदि कोई व्यक्ति बहुत ज़्यादा बीड़ी या सिगरेट पीता है या धुएं वाली जगह में रहता है, खास करके जो अधिक उम्र के लोग हैं उनको अगर ये खांसी होती है तो वो है ब्रोंकाइटिस कफ। आज के इस वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद है आप लोगों को मेरा वीडियो पसंद आया होगा। यदि अगर यह वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल होगा तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक शेयर कमेंट कर दीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और घंटी वाले बटन पर भी क्लिक कर दीजिए, ताकि मैं इसी प्रकार से आप लोगों के लिए अच्छी अच्छी वीडियो लाता रहूं। धन्यवाद।